We'll not waste time. We are starting with introductory exercise 10.2, which I had discussed last time. I had done the synopsis of that thing, and we had discussed banking of roads also and all that stuff. Today, we'll be doing the applications based on this exercise. Question number one, introductory exercise two. So introductory exercise 10.2. Question number one. It's question number one of that. Intro exercise 10.2. Now listen to me, what happens? A turn has radius 10 meters. If the vehicle goes round with an average speed of 18 kilometer per hour, that is 5 by 18 will become 5 meter per second. What should be the angle of banking? So theta. We know by angle of banking, last time we had done the formula that tan theta is going to become V square by RG. Whereas 5 ka square into R is 10 into G is 10. So it will become 25 by 100. It will become 1/4. So theta is going to become tan inverse of 0.2. Do you agree? Yes or no? Hello? Is okay? Yes, sir. Fine. So these are based on general formulas. We'll be doing it. Question number four par aata hai. I want you all to do this thing because there is a lot of stuff to be done today. So, ye jo easy part hai, wo thoda aap log solve kar dena, taki hum log thoda aur acha kaam kar sake. Chalo, this is actually question number four of the book. Is the body in UCM in equilibrium? Equilibrium ka matlab kya hota hai? Hello, yaar, bolo. Please tell me. Equilibrium means net what? Is zero. F net is zero. Can you tell me when a particle goes in a circular motion? Suppose a string is going around in circle. On this particle, is F net zero? No. Because there has to be a force called as which force? Hello. This has to be there, na baba? Is F net zero? No, F net is not zero. F net is there. Or F net hoga, toh goal ghum raha hai. Because this force is helping him changing. Kya bhai? Direction. Direction. Iske bina toh kaam hone wala nahi hai. So is it in equilibrium? No, it is not in equilibrium, baba. Particle in circular motion is not in equilibrium. Pe rahega to wo rest par hona chahiye. Okay? Ya to constant velocity se move hona chahiye. But aapko malum hai ki velocity ka direction continuously yahan par change ho raha hai. Do you agree na? So ye cheez hai, to ye equilibrium mein nahi hai. Aapko sab aata hi hai, sirf we need to apply properly. That is not a big deal. Question number 12 is actually question number 5 of your introductory exercise 10.1. Dekho, bahut acha question hai. It was asked in the JE only pehle. Bahut pehle pucha gaya tha. Abhi to normal question ho chuka hai. A car driver is going at the speed V. So there is a car which is going at speed V. Finds a wide wall at a distance of R. So, उसने एक दीवार को देखा at a distance R.
ओके, शुड ही अप्लाई ब्रेक्स और टर्न द कार? शुड ही अप्लाई ब्रेक्स? ब्रेक्स मतलब क्या, फाइनल वेलोसिटी कितना हो जाएगा इसका? जीरो, बराबर क्या? ओके, ये दीवार है और ही शुड टर्न। टर्न के बारे में हम लोग बात करते हैं पहले, पहले हम लोग ब्रेक के बारे में बात करते हैं। ब्रेक लगाने के लिए कैन आई से वी स्क्वायर इज इक्वल टू यू स्क्वायर प्लस टू एस? वी शुड बिकम जीरो, यू इज वी ओनली, माइनस टू ए एस इज आर। कैन आई से एक्सेलरेशन रिक्वायर्ड और द रिटार्डेशन रिक्वायर्ड इज वी स्क्वायर बाई टू ए? डू यू अग्री? वी स्क्वायर बाई टू आर। हेलो, अरे हाँ ना बोलो, व्हाट इज द रिटार्डेशन रिक्वायर्ड? वी स्क्वायर बाई टू आर। This is the retardation required. Or can I say the retarding force will be mv square by 2r? Brake लगाने पर। अच्छा, कोई बता सकता है turn करने पर कितना acceleration का जरूरत होता है? Turn करना है मतलब वो ऐसे आएगा और just वो turn कर जाएगा ऐसे। ये turn करना है। Will be turning, or I can say this better, it is turning. The retardation. Can I say he will be turning somewhat this way? So he will be the circle as a turn per angle with the radius equal to r, the radius equal to what sir? Barabar hai kya? Hello? Yes sir. So turn karne ke liye kitna acceleration ka zarurat rehta hai? Uniform agar turn karega to? Hello? Yes or no? Yes sir. Iska zarurat hai na centripetal ka? कोई बता सकता है दोनों एक्सेलरेशन में से कम एक्सेलरेशन किधर है? दोनों एक्सेलरेशन में से कम एक्सेलरेशन किधर जरूरत है, किधर है? कैन आई से रिटार्डिंग एक्सेलरेशन इज ऑब्वियसली लेसर देन सेंट्रीपिटल एक्सेलरेशन, और इनडायरेक्टली कैन आई से द रिटार्डिंग फोर्स विल बी लेसर देन सेंट्रीपिटल फोर्स? तो किसमें हमको कम जोर लगाना पड़ेगा? यस सर, हेलो, किसमें कम एनर्जी वेस्ट होगा, किसमें कम पावर वेस्ट होगा? हेलो, ब्रेकिंग। ब्रेकिंग, यस, दिस इज लेसर ना, सो फोर्स रिक्वायर्ड ओवर हियर इज लेसर कंपैरेटिवली, दिस इज डबल ऑफ दिस थिंग ऑब्वियसली। देखो ये डबल ही है ना इसका, तो आप टर्न कर भी सकते हो मगर आपको डबल फोर्स लगाना पड़ेगा कंपैरेटिवली टू दैट ऑफ ब्रेकिंग। सो हु इज बेटर? So, but while turning, centripetal force is provided by friction, right? Yeah, but you need to turn the steering, na? You need to turn the steering in that manner, na, beta. Getting it? ये turn खुद का एक turn थोड़ी है, beta. ये एक turn curve road थोड़ी है. ये तो एक straight road है, ना, beta? Hello. तो आपको तो steering से turn करना पड़ेगा, ना? Hello. It is a open road and you are required to turn it. Since you are required to turn it, you have to turn the steering in that manner that the turn is observed. So aap yahan se jo force laga rahe ho, wo aap tire ko ghuma rahe ho. And that friction will be there accordingly, which is there. Hello? Are you getting it? Yes, sir. Force you need to apply over here from the steering wheel. Otherwise, अपने आप आप if you leave the car, will it not take a turn? It will not take a turn. It will go directly in the. और आप जो curved road पे भी होते हैं तो आपको steering तो घुमाना ही पड़ता है ना, अपने आप गाड़ी जाती नहीं है। Hello, getting it? इसके लिए तो V max का formula आया था। V max is under root mu s r g. Mu s is responsible. But then also you have to provide that V, na? V तो आपको गाड़ी के अंदर से provide करना है, steering wheel से। जब तक आप tire को घुमाएंगे नहीं, okay? The external force which is required on the tire is friction.
बट इंटरनली तो आप स्टेयरिंग घुमा रहे हो ना, हेलो, ठीक है। क्वेश्चन नंबर सिक्स पर आता है, सी नाउ, अ 4 kg ब्लॉक इज अटैच्ड टू अ वर्टिकल रॉड बाय मींस ऑफ अ टू स्ट्रिंग ऑफ इक्वल लेंथ, सो कैन आई से दिस इज अ 4 meter rod, 8 meter rod, so this is going to become 4 meter, and this is going to become 3 meter, right? How many revolutions per minute in order that the tension in the string is to be, in order that the tension in the upper string is 200 Newton. Can I say this is T1 and this is T2 and इसको गोल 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 घुमाना है, ठीक है, और ये एंगल को थीटा पकड़ लेता है, और कहना ही सही, अगर दोनों का लेंथ सेम सेम है ये भी तो थीटा रहेगा। कोई बता सकता है थीटा कितना डिग्री है? ट्राइंगल को देखो जरा, हेलो, यस सर, 53 है ना, 4 की ऑपोजिट है, चलो कहना से ये वर्टिकली बैलेंस अगर करना है, से T1 cos थीटा, T2 cos थीटा प्लस mg भी नीचे है, एंड कैन आई से T1 sin थीटा विच इज रेडियली इनवर्ड्स प्लस T2 sin थीटा प्रोवाइड्स सेंट्रीपिटल फोर्स और m v स्क्वायर बाय r, हेलो, हाँ ना बोलो, या तो m ओमेगा स्क्वायर r लिखते हैं बिकॉज आई नीड रेवोल्यूशंस पर मिनट, तो n चाहिए ना आपको, तो इसके लिए कैन आई मेक द इक्वेशंस, कैन आई सेट T1 cos 53 इज इक्वल टू मास, यस, ओ सॉरी, यस, हो गई रेजोल्यूशन, फिर से करते हैं T1 T2 थीटा T1 साइन थीटा T2 साइन थीटा प्लस एम जी, कैन आई से आप इज इक्वल टू डाउन दैट इज T1 साइन 53 is equal to T2 sin 53 plus mg, m kitna hai 4 into g, that is 40, and can I say T1 cos 53 plus T2 cos 53 is gonna become mv square by r, barabar hai kya, hello, yes or no? अरे भाई ठीक है क्या? Now can you tell me what is sine 53? Sine 53 क्या होता है? 4/5 T2, और हमको और एक चीज पता है कि टेंशन इन द अपर स्ट्रिंग इज 200, दैट मीन दिस इज T1 इज 200, ये भी दिया हुआ है, तो यहां से अगर मैं कैलकुलेट करने जाऊं तो ये हो जाएगा 5/4 160 -40 V120 T2 is going to become, do you agree? अरे हाँ ना बोलो यार, सही है, अच्छा दूसरा वाला ओमेगा मांगता है, ओमेगा, तो मैं यहाँ पर है ना ये जो इक्वेशन है एमवी स्क्वायर बाय आर से लेकर एम ओमेगा स्क्वायर आर भी कर सकता हूँ बिकॉज इट इज ओके, तो वैल्यू अगर डाल देंगे हम लोग T1 की जगह
300 / 150 + 150 = m⁻²r. r = 3 ना, radius = 3 meter. यहाँ से 5 4 = 120, 90, 12 ω² हेलो यस और नो, ये हो जाएगा ओमेगा स्क्वायर कितना हो जाएगा 210/12 बराबर क्या 3 7 4 ओमेगा विल बिकम रूट ऑफ 70/4 ओमेगा इज 2πn रूट ऑफ 70/4 वैसे यहां से n मिलेगा बट दिस विल बी रोटेशंस पर सेकंड बट आई नीड इन रोटेशंस पर मिनट क्या करना पड़ेगा हेलो यार बोलो क्या करना पड़ेगा मल्टीप्लाई बाय 60 एंड डोंट डिवाइड यस सो मल्टीप्लाई बाय 60 अगर करेंगे ठीक है ना ओके चलो भाई ठीक है ओके हेलो क्वेश्चन नंबर इसके लास्ट क्वेश्चन पे आते हैं फिर आई कैन डू वर्टिकल सर्कुलर मोशन व्हिच इज अ वेरी मेजर इंपॉर्टेंट पार्ट क्वेश्चन नंबर 7 ध्यान दो अभी बहुत इंपॉर्टेंट है ये ध्यान देना सब लोग ध्यान देना कॉन्वेक्स और कॉनकेव ब्रिज का सम है कॉन्वेक्स एंड कॉनकेव ब्रिज सब लोग इधर मेरी बात सुनो अ कार इज मूविंग ऑन अ कॉन्स्टेंट स्पीड ऑन अ स्ट्रेट बट अ हिली रोड वन सेक्शन इज क्रेस्ट एंड अदर इज अ ट्रफ ऑफ रेडियस 250 ठीक है As the car passes over the crest, as the car is passing over the crest, the car is about. The normal force on the car is half the 16 kilonewton weight of the car. So can I say the weight of the car is 16 into 10 raised to 3 newton. Barabar hai kya? Hello. The radius of the road is 250 newton meter. What is the normal force at the bottom of the dip? यहाँ पर हमको normal force निकालना है. क्या हो रहा है? चलो बताओ इधर वेट कहाँ रहेगा जल्दी बोलो वेट नीचे नॉर्मल रिएक्शन ऊपर वेयर इज द सेंट्रीफ्यूगल फोर्स कम ऑन आई एम डूइंग इन टर्म्स ऑफ सेंट्रीफ्यूगल फोर्स व्हाट इज द डायरेक्शन ऑफ सेंट्रीफ्यूगल फोर्स अपवर्ड रेडियली आउटवर्ड हेलो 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 यार बोलो रेडियली आउटवर्ड Can I say radially outward centrifugal force के बारे में बात कर रहा हूँ? That is mv² / r. And जब भी मैं centrifugal force की बात करूँगा, तो F net zero कर देना आपको. हेलो याद है ना आप लोग को तो? Yes or no? ठीक है? Yes sir. ये weight है. Normal reaction कहाँ है? इधर है. Where is centrifugal force at the lowermost point? इधर dip पर. सेंट्रीफ्यूगल फोर्स इज रेडियली आउटवर्ड हेलो जब भी आप सेंट्रीफ्यूगल फोर्स की बात करते हैं आपको एफ नेट जीरो कर देना है तो जब मैं सेंट्रीफ्यूगल फोर्स की बात करूंगा मैं एफ नेट के जीरो कर दूंगा पहले वाले टर्म में इक्वेशन कौन सा हो जाएगा एन वन प्लस एम वी स्क्वायर बाय आर विल बिकम इक्वल टू वेट
हेलो यस और नो। अच्छा दूसरा इक्वेशन कौन सा बनेगा, एन टू विल बिकम वेट प्लस एम वी स्क्वायर वाई आर। सबको समझ आया क्या? हेलो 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 यार बहुत इंपॉर्टेंट है। अच्छा कोई बता सकता है मुझे कि एन वन बढ़ाए कि एन टू बढ़ाए, एन वन बढ़ाए कि एन टू बढ़ाए? आउट ऑफ द बॉक्स क्वेश्चन है, कोई बता सकता है एन वन इज बिगर और एन टू इज बिगर? एन टू एन टू इज एम वी स्क्वायर बाय आर प्लस वेट ना, एंड एन वन विल बिकम, देखो ना एन वन क्या हो जाएगा यहाँ से, अगर मैं एन वन निकालू तो एन वन विल बिकम वेट माइनस एम वी स्क्वायर बाय आर। सही है, ऑलवेज रिमेम्बर। यहाँ पे कंक्लूजन क्या बना सकता हूँ मैं, ये सपोज इसको ही इक्वेशन नंबर वन पकड़ लेते हैं, कि नॉर्मल रिएक्शन ऑन विच सरफेस इज ग्रेटर देन विच सरफेस, कॉनकेव के कॉन्वेक्स, ये स्टैंडर्ड रिजल्ट बना लेते हैं हम लोग। नॉर्मल रिएक्शन ऑफ कॉनकेव सरफेस इज ग्रेटर देन नॉर्मल रिएक्शन ऑन, क्या भाई? हेलो यार आई ऑल देयर विथ मी ऑर नॉट, कम ऑन यार प्लीज। ये भी एक आईआईटी क्वेश्चन बन जाएगा जो बेसिक इजी वाला रहता है। ओके अभी चलो जो डेटा दिया है उसके हिसाब से हम लोग मैनिपुलेट करते हैं। बेटा वेट कितना दिया है? 16 किलो न्यूटन दिया है ना। और ये क्या बोल रहा है पहले लाइन में, द नॉर्मल रिएक्शन ऑन द कार ऑन द क्रेस्ट इज हाफ ऑफ दैट ऑफ 16, मतलब ये 8 हो जाएगा ना। हेलो यार हाँ ना बोलो, सही है ना। तो एम वी स्क्वायर बाय आर कितना रहेगा, कितना रहेगा, कितना रहेगा कि नहीं? ऐसा ओके ये 8 है, क्या हो रहा है क्या हो रहा है, ठीक है चलो एन टू पर आते हैं। एन टू चाहिए हमको, तो वेट तो 16,000 है प्लस 8 × 10³। एन टू कितना हो जाएगा, 24,000 बराबर क्या? हेलो ये मिल गया। अच्छा और क्या मांगता है, पहला वाला पॉइंट खत्म हो चुका। व्हाट इज द ग्रेटेस्ट स्पीड विद द कार कैन मूव विदाउट लीविंग द रोड एट द टॉप ऑफ द हिल? ओके बहुत इंपॉर्टेंट है ये वाला, मतलब यहां पर मुझे मैक्सिमम स्पीड चाहिए। विदाउट लीविंग द रोड, व्हाट डू यू मीन बाय विदाउट लीविंग द रोड, इसका क्या मतलब होता है? जस्ट विदाउट लीविंग द रोड इसका क्या मतलब है, ये वर्ड का क्या मतलब है? नॉर्मल रिएक्शन शुड बी ग्रेटर देन जीरो। या बट ऑन थ्रेशोल्ड पॉइंट इन क्रिटिकल कंडीशन व्हाट डू आई कंसीडर, इज इक्वल टू नॉर्मल जीरो। रिएक्शन इज जीरो बराबर क्या? बिकॉज उसके पहले तो हमको नहीं मिलेगा ना, उससे ज्यादा या कम पे तो हमको नहीं मिलेगा। तो जब भी हमको वी मैक्स फाइंड करना है ऑफ नॉट लूजिंग कॉन्टैक्ट, ये मैं शायद सिखा चुका हूं, तो एन को आपको जीरो पकड़ लेना है। कौन सा एन? टॉप मोस्ट पॉइंट की बात हो रही है। एन वन को जीरो पकड़ लेना है। एन वन अगर जीरो हो जाएगा तो ये इक्वेशन में क्या हो जाएगा, एन वन को जीरो ले लो तो एम वी स्क्वायर बाय आर विल बिकम इक्वल टू वेट ना। हेलो यस ऑन हो, वेट क्या रहेगा, एम जी रहेगा, एम और एम कैंसिल हो गया तो वी विल बिकम अंडर रूट आर जी। डू यू अग्री विथ मी? याद है अगर वर्टिकल सर्कुलर मोशन भी करते हैं तो ऑन अ टॉप मोस्ट पॉइंट, यू रिमेम्बर ना ऑन द टॉप मोस्ट पॉइंट हाउ मच इज द वेलोसिटी, अरे याद है क्या? हेलो याद आ रहा है कुछ? हेलो अंडर रूट आर जी, आर इज 250 × इस टेनस का वैल्यू निकाल लेना, आंसर मीटर पर सेकंड आएगा। दिस इज आल्सो करेक्ट, दिस इज द सेकंड पार्ट एंड द वेरी इंपॉर्टेंट सम। थर्ड सी पॉइंट क्या बोला है, मूविंग एट अ स्पीड फाउंड इन पॉइंट बी, तो मूविंग एट दिस स्पीड फाउंड इन पॉइंट बी व्हाट नॉर्मल फोर्स विल बी एक्टेड एट द बॉटम, मतलब क्या निकालना है? चलो यार बोलो सी पॉइंट क्या निकाल रहा है हमको, क्वेश्चन में क्या निकालना है? नॉर्मल फोर्स एट द बॉटम
N2 निकालना है, तो N2 का इक्वेशन किधर है मेरे पास, ये वाला इक्वेशन है, उसमें V का वैल्यू कितना डालना है, इतना डालना है, बिकॉज वो बोल रहा है कि ही इज कंसिडरिंग पार्ट बी, तो ठीक है ना, तो N2 का इक्वेशन हो जाएगा वेट दैट इज 16,000 प्लस एम वी स्क्वायर बाय आर, ओके, तो अच्छा एम वी स्क्वायर बाय आर का वैल्यू कितना था, 16 × 10³, एम वी स्क्वायर बाय आर का आंसर कितना रहेगा, एन टू कितना है, एक मिनट एक मिनट, पॉइंट में N2 is mg plus mv square by r, N2 हमको कितना मिला, N2 हमको कितना मिल गया, 24 मिला ना, ओके ये तो मिल जाएगा, ठीक है, तो अगर यहां से मैं देखने जाऊं तो mv square by r is weight ना, देखो तो ये कंडीशन में, हेलो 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 हेलो, क्या ये दिख रहा है आपको बाबा, अगर ये स्पीड से मूव करेगा तो दिस हैज टू हैपन ना, डू यू एग्री विथ मी सर, व्हाट इज mv square by r इक्वल टू, वेट ओनली, दैट मीन दिस इज इक्वल टू वेट, अरे भाई बोलो सही है ना, ये वेट मतलब ये फिर से 16,000 हो जाएगा, तो ये कितना हो गया, 32 × 10³, डिड यू अंडरस्टैंड, डिड यू गेट इट, हेलो आना बोलो तो आगे बढ़ते हैं बेटा, सही है करेक्ट, यस सर, तो ये ठीक है, दिस इज ओके, नाउ आई स्टार्ट विद the concept of vertical circle, go back to my slides, okay, before doing vertical circle hum log centrifugal force ki thodi baat karte hain, dhyan dena beta, सेंट्रीफ्यूगल फोर्स की अगर मैं बात करूंगा तो इफ अ पार्टिकल इज गोइंग इन अ हॉरिजॉन्टल सर्कल, गोइंग स्पीड वी, कैन आई से सपोज ये रस्सी है, तो यहां पर टेंशन आएगा, जब भी आप सेंट्रीफ्यूगल फोर्स की बात करेंगे तो आपको सेंट्रीपिटल नहीं लेना है, ये चीज आपको पक्का पता रहेगी, सेंट्रीफ्यूगल फोर्स का डायरेक्शन होता है रेडियली आउटवर्ड, बिकॉज इट इज इन नॉन इनर्शियल फ्रेम ऑफ रेफरेंस, एंड व्हाट इज द फॉर्मूला फॉर सेंट्रीफ्यूगल फोर्स, सेम एज सेंट्रीपिटल फोर्स, और जब भी आप सेंट्रीफ्यूगल फोर्स लगाते हो तो आपको एफ नेट जीरो कर देना है, एफ नेट जीरो मतलब लेफ्ट इज राइट अप इज डाउन, हेलो यस ऑर नो, यस ऑर नो बेटा, okay, so this is there, so f net is zero, left is right mein agar karna hai to t will become equal to mv square by r, ye hai centrifugal force ka concept, hello did you understand, dekho main aur ek cheez aapko batata hu, fark batata hu main aapko, convex bridge ka hi hum log example lete hain, because bahut sare students logo ko hai na doubt rehta hai, सर सेंट्रीपिटल से सॉल्व करें कि सेंट्रीफ्यूगल से सॉल्व करें, मैंने दोनों से सॉल्व करता हूं यहां पर ताकि आपको फर्क पता लग जाए, तो एक बॉडी है जैसे मैंने कहा कि ये एन होता है ये एमजी होता है, सपोज मैं सेंट्रीपिटल के कॉन्सेप्ट से सॉल्व करूं तो आपको लगाना पड़ेगा एफ नेट इज एम ए, ओके, कैन एनीवन टेल मी ये बॉडी ऐसे जा रहा है सर्कल में जा रहा है तो इसके पास कौन सा फोर्स होना जरूरी होता है, बॉडी जब सर्कल में जाता है तो भी फोर्स सेंट्रीपिटल तो होना चाहिए, तो कैन आई से सेंट्रीपिटल फोर्स इज द नेट फोर्स एंड द डायरेक्शन क्या होना चाहिए सेंट्रीपिटल का, जल्दी बोलो, रेडियली इनवर्ड्स, मतलब सेंट्रीपिटल ये एफ नेट होना जरूरी है, ये एफ नेट होना चाहिए एंड एफ नेट विल बिकम
एफ सी पी विच हैज टू बी एम वी स्क्वायर बाय, बराबर है, मतलब दोनों को मिलाकर एम जी माइनस एन, बिकॉज बड़ो माइनस छोटो ना, एम जी माइनस एन शुड बिकम एम वी स्क्वायर बाय, डू यू अग्री विथ मी? सो एन क्या हो जाएगा बोलो भाई, बड़ो माइनस छोटो विल बी रेडियली इनवर्ड, तो दोनों में से बड़ा कौन रहेगा रेडियली इनवर्ड होने के लिए? एम जी बड़ा रहेगा, गेटिंग इट? ये सेंट्रीपिटल के कॉन्सेप्ट से सॉल्व किया मैंने, और अगर यही चीज आपको सेंट्रीफ्यूगल के कॉन्सेप्ट से सॉल्व करना है तो आपको क्या करना पड़ेगा? क्या हो रहा है यार, ये इधर आ गया, सॉरी एम जी माइनस एम वी स्क्वायर बाय, ठीक है ना? हेलो, दैट इज ऑल ओके। सेंट्रीफ्यूगल के कॉन्सेप्ट से सॉल्व करना है तो ये एम जी है, ये एन है। अब सेंट्रीफ्यूगल फोर्स आपको इधर लगा देना है सीधा रेडियली आउटवर्ड, दैट विल बिकम एम वी स्क्वायर बाय, और यहां पर सेंट्रीफ्यूगल का जब आप कॉन्सेप्ट लगाते हैं तो आपको एफ नेट इज एम ए नहीं लगाना है, एफ नेट इज जीरो लगाना है, दैट इज डाउन इज इक्वल टू अप, तो एन फिर से क्या हो जाएगा? लोहाना बोलो यस और नो। हेलो, वैसे ही सपोज हम लोग कॉनकेव की बात करते हैं, आपको मालूम है ये एम जी रहेगा, ये एन रहेगा, अगर मैं सेंट्रीपीटल की बात करूं तो सेंट्रीपीटल फोर्स कहाँ आना चाहिए? कहाँ आना चाहिए? रेडियली, बाबा बोलो ना, रेडियली इनवर्ड, तो ये एफ नेट हो जाएगा, दैट विल बिकम एम वी स्क्वायर बाय आर, तो कहना इसे एन माइनस एम जी शुड बी एम वी स्क्वायर बाय आर, एन शुड बिकम एम जी प्लस एम वी स्क्वायर बाय आर, दिस इज सेंट्रीपीटल कॉन्सेप्ट। बहुत सारे लोगों को डाउट रहता है, अब तक मुझे सीनियर बैच का फोन आता है, येस्टरडे ओनली आई गॉट अ कॉल, तो ये डाउट नहीं होना चाहिए। हेलो, और अगर यही चीज को हम लोग सेंट्रीफ्यूगल के कॉन्सेप्ट से फोन करेंगे यहां पर क्या हो जाएगा? कम ऑन प्लीज टेल मी, हेलो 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 प्लीज टेल मी, अरे यार टेल मी, एम जी एन ये क्या रहेगा? एम वी स्क्वायर बाय, और यहां पर आपको एफ नेट जीरो कर देना, ये हो जाएगा एम जी प्लस एम वी स्क्वायर बाय आर इज इक्वल टू एन, दिस इज विच कॉन्सेप्ट? सेंट्रीफ्यूगल कॉन्सेप्ट। सो एक चीज का हमको बिल्कुल ध्यान रखना है कि जब आप सेंट्रीपीटल का कॉन्सेप्ट लगाते हो आप सेंट्रीफ्यूगल के बारे में बात नहीं कर सकते हो, बिकॉज सेंट्रीपीटल इज ओनली अप्लाइड व्हेन द ऑब्जर्वर इन विच फ्रेम ऑफ रेफरेंस? ऑन इनर्शियल। सेंट्रीपीटल इज इन इनर्शियल फ्रेम ऑफ रेफरेंस, बराबर क्या? एंड सेंट्रीफ्यूगल इज इन नॉन इनर्शियल फ्रेम ऑफ रेफरेंस, तो आप जब एक फ्रेम में हो तो दूसरे फ्रेम में नहीं हो सकते हो ना भाई, आप ट्रेन के अंदर हो ट्रेन के बाहर थोड़ी हो सकते हो, यस और नो, गेटिंग है ना? तो दैट इज द होल कॉन्सेप्ट, ये डाउट नहीं होना चाहिए, और किसी को कुछ डाउट है तो पूछ लेना बेटा, बिकॉज ये आगे जाके कैरी फॉरवर्ड होगा, सेंट्रीफ्यूगल सेंट्रीफ्यूगल रोटेशनल मोशन में भी काम करेगा ये, तो सेंट्रीफ्यूगल में एफ नेट इज जीरो, सेंट्रीपीटल में एफ नेट इज एम वी स्क्वायर बाय आर, एंड सेंट्रीपीटल में बड़ो माइनस छोटो इज एम वी स्क्वायर बाय आर लगाना पड़ेगा, ठीक है? चलो, हेलो हेलो हेलो, गेटिंग इट ना? ठीक है, अब हम स्टार्ट करेंगे रोटेशन, सॉरी वर्टिकल सर्कुलर मोशन, मोशन इन अ वर्टिकल सर्कल। हेलो, आर यू ऑल देयर विद मी? यस सर। हाँ, अब ध्यान से, हाँ अब ध्यान से, पूरा सिनॉप्सिस ऑन द बेसिस ऑफ दिस आई एम गोइंग टू डू, वी हैव आई थिंक 45 मिनट्स, वी आर गोइंग टू डू फुल्ली वर्टिकल सर्कुलर मोशन, सब लोग ध्यान देना, मैक्सिमम सम्स आर आस्क्ड इन वर्टिकल सर्कल ओनली, और मैक्सिमम दिक्कत भी प्रॉब्लम भी वर्टिकल सर्कल में ही लोगों को होती है, सब लोग इधर ध्यान देना, सिनॉप्सिस अच्छी तरीके से करना है। सो इफ आई एम स्पीकिंग अबाउट वर्टिकल सर्कल, कैन आई से वर्टिकल सर्कल यूनिफॉर्म है या नॉन यूनिफॉर्म है?
बिकॉज ग्रेविटी एक्ट करेगा ना, तो हर एक पॉइंट पे स्पीड क्या हो रहा है? हेलो, चेंजिंग चेंजिंग, नॉन यूनिफॉर्म सर्कुलर मोशन है, ठीक है। सब कुछ बात करते हैं, यहाँ पर एक स्ट्रिंग है which is tied to a bob and it is going from here till here. पहले easy easy बात करता हूँ मैं। अगर आपने मेरे videos देखे है ना बेटा, बहुत फायदा होगा आपको। जो videos मैंने recording किया ना class के अंदर, I have sent ना optional videos, आपको तो देखना compulsory है, but अगर आप देख लेंगे तो बहुत ज़्यादा फायदा हो जाएगा। Okay? Suppose he is going with you. यहाँ पर it is B. ये है theta. Does anyone know what is the value of height? Come on, I don't want to repeat again and again. ये height का value कितना रहेगा? चलो जल्दी। L1 minus cos theta. Do you agree with me? Hello. Sir. ये चीज का ध्यान रखना। I am doing from down to up. इसको बोलते हैं down condition to up condition. नीचे से ऊपर जा रहा है। मैंने इसको नाम दिया down to up. ठीक है ना? Down to up. नीचे से ऊपर. ठीक है? यहाँ पर कौन सी एनर्जी में बदल रहा है बेटा? बेसिकली इनिशियली कौन सी एनर्जी थी? इधर हम मानते हैं कि पोटेंशियल एनर्जी जीरो है, ये हमारा डेटम पॉइंट है। तो कैन आई से इनिशियल एनर्जी mu स्क्वायर बाय r रहेगा, सॉरी हाफ mu स्क्वायर रहेगा। फाइनल एनर्जी इस पॉइंट पर क्या हो गया? हाफ mv स्क्वायर प्लस mgh। अरे हाँ ना बोलो। यस सर। ये तो कट ही गया, ये हो जाएगा हाफ u स्क्वायर half v square plus gh, h is l1 minus cos theta multiply by 2, तो ये हो जाएगा u square is equal to v square plus 2gl 1 minus cos theta, getting it? Hello, or I can say v square will become u square minus 2g l1 minus cos theta. Can anyone tell me this equation resembles whom? चलो यार जल्दी बोलो, who is it resembling? काइनेमैटिकल इक्वेशन ही यूज करूंगा। इट इज इन अकॉर्डेंस विद लॉ ऑफ कंजर्वेशन ऑफ एनर्जी। मैं क्या लगाऊंगा? डाउन टू अप में वी स्क्वायर इज इक्वल टू यू स्क्वायर माइनस टू जी एच। डू यू अग्री ना? हेलो, बिकॉज इट इज ऑफ द सेम फॉर्मेट। एक्चुअली ये नहीं लगा सकते बिकॉज ये लगाते हैं लीनियर मोशन में। हेलो, क्या मेरी बात सही है आपके लिए? एक्चुअली ये नहीं लगा सकते, बट सिंस आंसर सेम आ रहा है लॉ ऑफ कंजर्वेशन ऑफ एनर्जी के मुताबिक, देन वी कैन अप्लाई, देन आई एम डायरेक्टली पिकिंग अप द रिजल्ट एंड यूजिंग दिस फॉर्मूला। एक्चुअली लगाया मैंने लॉ ऑफ कंजर्वेशन ऑफ एनर्जी ओनली। हेलो, हियरिंग इट राइट? ये चीज है, तो इसका मतलब इसमें काइनेमेटिकल इक्वेशन थोड़ा काम करेंगे, ठीक है। अब और आगे बढ़ते हैं हम लोग। इफ आई स्पीक मोर, कैन आई से दिस इज द टेंशन, कैन आई से दिस इज थीटा, दिस इज टी कॉस थीटा, गेटिंग इट? अच्छा, मैंने यहां पर एक गलती कर दी। क्या गलती कर दी? मैंने आपको सिखाया था एक चीज। कौन सा सर्कल है ये? हेलो, वर्टिकल। कौन सा सर? वर्टिकल। वर्टिकल सर्कल में किसको रिजॉल्व करना है? मैंने आपको बताया था लास्ट टाइम, किसको रिजॉल्व करना पड़ेगा? एमजी को रिजॉल्व करना है, बराबर है ना? तो ये चीज नेचुरली आपको आ जाना चाहिए, वरना वो आंसर नहीं आएगा। Okay. Can I say this body is in where is the centrifugal force acting on the bob? अरे भैया, where is the centrifugal force acting on the bob? Radially? Outward. Can I call this as mv square by r? And can I do in this direction f net is zero? Hello. So can I say t under is balancing mv square by r bahar plus mg cos theta? Do you agree? Do you agree with me? Yes. सेंट्रीफ्यूगल का कॉन्सेप्ट लगाया है मैंने सीधा,
दोनों में से कोई भी लगा सकते हैं आप. आप या तो कह सकते हैं टी माइनस एम जी कॉस थीटा इज एम वी स्क्वायर बाय आर, दैट इज सेंट्रीपिटल. या तो आप कह सकते हैं टी इज इक्वल एम वी स्क्वायर बाय प्लस एम जी कॉस थीटा. एफ नेट इज जीरो करना बहुत आसान है. तो ये सेकेंड इक्वेशन मिला मेरे को, ये फर्स्ट इक्वेशन डाउन टू अप में मिला. अच्छा, कैन एनी वन टेल मी हु इज प्रोवाइडिंग द रीस्टोरिंग फोर्स फॉर द बॉब टू गो बैक? जल्दी बोलो, रीस्टोरिंग फोर्स कौन है यहाँ पर जो वापस लेके जाएगा बॉब को? हेलो यार, इतना तो बोलो, जल्दी बोलो. एम जी साइन थीटा. परफेक्ट, इट इज एम जी साइन थीटा, सही है ना? हेलो, कैन आई से दिस इज नथिंग बट योर टेंजेंशियल फोर्स ऑल्सो? करेक्ट है क्या भाई? हेलो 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 हेलो, यस और नो? यस और नो? यार हाँ ना बोलो, करेक्ट है क्या? दिस इज करेक्ट ना? यस सर. ये चीज का स्क्रीनशॉट ले लो, सबसे ज्यादा इंपॉर्टेंट है ये. डाउन टू अप में, डाउन टू अप में इट इज अ नॉन यूनिफॉर्म सर्कुलर मोशन, तो दैट मीन्स टेंजेंशियल फोर्स तो होना ही चाहिए ना. तो कैन आई से इस इंस्टेंट पर, इस पॉइंट को पी पकड़ते हैं, इस पॉइंट पी पर कितने एक्सेलरेशन मौजूद है या कितने फोर्सेस मौजूद है? कम ऑन प्लीज. हेलो, अरे यार, इस पॉइंट पी पर कितने फोर्सेस या कितना एक्सेलरेशन है? हेलो, कैन आई से देयर विल बी टू फोर्सेस? या देयर विल बी टू फोर्सेस. वन विल बी सेंट्रीपिटल फोर्स व्हिच विल बिकम, कितना रहेगा? एम वी स्क्वायर बाय आर ना. Another will be the tangential force will become mg sin theta. Can I say agar two forces act kar rahe hai, that means it is what sir? UCM or non-UCM, baba? Non-UCM, sahi hai na? Yes, uska direction kya rahega? Radially inwards, huh? And uska direction tangential hai. हेलो, कुछ समझ आ रहा है क्या? क्लियर है? ऐसा ये इम्पोर्टेंट है भाई, बाद में मिस मत कर देना इसको प्लीज. सी प्रोबेबली बाय 15 फेब क्लासेस लोगों ने डिसाइड किया है कि वील ओपन. अभी तक फिलहाल पूरा सर्कुलर आया नहीं है, बट क्लासेस वालों का मीटिंग हो रहा है एंड दे हैव डिसाइडेड दैट दे विल ओपन बाय 15th of Feb. जब खुलेगा तो ज्यादा और अच्छा समझ आएगा, बट अभी फिलहाल जो है उसे काम चलाना पड़ेगा. ठीक है, ये चीज है. अब हम आगे बढ़ते हैं. आई विल टेल यू मिनिमम कंडीशन फॉर VCM. VCM मतलब क्या? हेलो, वर्टिकल सर्कुलर मोशन, गेटिंग है ना? यस ऑर नो? अब ये चीज हमने थियरी में पढ़ी है, यू नो इट. जब बॉब इधर है, कैन एनीवन टेल मी व्हाट इज द मिनिमम वेलोसिटी एट द बॉटम फॉर द पार्टिकल टू परफॉर्म फुल सर्कल? चलो हाँ, इतना तो आना चाहिए आप लोग को. कितना होना चाहिए V at the bottom, कितना होना चाहिए? हेलो, याद आ रहा है? अरे टेस्ट वेस्ट दिया है कि नहीं आप लोगों ने? यस और नो? करेक्ट है कि नहीं? हाउ मच शुड बी द मिनिमम कंडीशन हियर? ऑन यार, प्लीज टेल मी दिस अगेन. आई एम नॉट डिराइविंग, यू शुड नो दिस थिंग. अंडर रूट 3r. एंड हाउ मच शुड बी द वेलोसिटी एट द टॉप? मिनिमम root rg. This is midway. ये minimum है, इतना तो होना ही चाहिए, वरना ऊपर चढ़ेगा ही नहीं, किधर बीच में छोड़ देगा. अच्छा, can anyone tell me how much is the minimum tension over here at the bottom? Hello. And इधर minimum tension कितना होना चाहिए? बोलो. Zero. याद आ रहा है? Hello. Yes, sir. ये मिनिमम कंडीशन है. मिनिमम कंडीशन मतलब इतना होना ही चाहिए, इसके बिना काम चलेगा नहीं. अगर सर्कल में लूप द लूप करना है तो इतना तो होना चाहिए एट दिस पॉइंट एंड दिस पॉइंट. ओके, एक और एक कॉन्सेप्ट मैं आपको सिखाता हूँ.
Can anyone tell me what is the difference in the tension of the bottom and the top? Tension of the bottom minus tension at the top. Kitna hona chahiye? 6 mg minus 0. And it will always remain 6 mg. It will always, koi bhi condition ho, koi bhi speed ho, difference in the tension at the bottom and the top will always remain what? Isse bahut help hoga numerical solve karne mein. Because gravity to wahi act kar raha hai na, to utne hi amount se kam hoga wo. So difference in the tension at the top and the bottom will always be 6 mg. Ye yaad rakhna, bahut sare numericals hum isse uda denge, theek hai? Yaad rakhna, okay? Theek hai? Ye ek cheez hai. Hello bhai, correct hai na? Acha, tension at any random point ki baat karta hu main. Can I say at any point P ki tension ki baat karenge, T. ये हो जाएगा एम जी कॉस थीटा. इफ यू रिमेंबर दिस इज एम बी स्क्वायर बाय आर आल्सो एम बी स्क्वायर बाय आर. सो कैन आई से टेंशन एट एनी रैंडम पॉइंट पी विल बी एम जी कॉस थीटा. थीटा इज थीटा एट दिस इंस्टेंट एंड एम वी पी स्क्वायर बाय आर. हेलो, समझ आया क्या? हेलो बोलो. Because V को VP लिखना है, because velocity भी इधर change हो रहा है ना. At every random point the velocity is changing or not? Yes or no? Hello, हाना बोलो, correct है क्या? Yes. ये भी चीज ध्यान रखना है. And this was done in your boards, huh? So I'm not stressing more on this. HSC में हम लोग कर चुके हैं. तो आप लोगों को चाहिए तो एच एस सी रिविजन कर लेना या डीसी पांडे एक बार देख लेंगे तो आपको आ जाएगा. बिकॉज दीज डेरिवेशंस आर देयर इन डीसी पांडे आल्सो, बट दे हैव प्रूव्ड बाय अनदर मेथड. क्लियर है ना? हेलो. यस सर. चलो आगे बढ़ते हैं हम लोग. अब हम लोग बोलते हैं कंडीशंस ऑफ लीविंग द सर्कल. अब यहां पर ध्यान से बात करेंगे, ध्यान से बात करेंगे, बहुत इंपॉर्टेंट है. मैं आपको दो कंडीशंस दूंगा जिसके ऊपर बहुत सारी बातें कर सकते हैं, बहुत सारे न्यूमेरिकल्स हम लोग सॉल्व कर सकते हैं. दो कंडीशंस मैं आपको दूंगा, ओके? तो कंडीशंस ऑफ लीविंग द सर्कल. ओके, देखो मेरी बात सुनो. दो कंडीशन सर्कल छोड़ने के हो सकते हैं. सपोज इट कैन लीव द सर्कल, पहला कंडीशन. इधर से मैंने छोड़ा स्पीड से, बट दिस स्पीड विच इज देयर ना इज नॉट सैटिस्फैक्टरी कंडीशन. कैन यू वन टेल मी मिनिमम स्पीड एट द बॉटम कितना होना मांगता है? बोलो बोलो, जल्दी बोलो यार, आंसर दो. रूट फाइव आर जी. इतना होना ही चाहिए. उसके कम होगा तो, उससे कम होगा तो दो कंडीशंस हो सकते हैं. अगर स्पीड यहां पर रूट फाइव आर जी से कम है तो दो चीजें हो सकती है. पहली चीज, या तो वो इधर किधर राइज होगा, और राइज होगा एट एनी एंगल थीटा, एंड उसका स्पीड जीरो हो जाएगा. टेंशन तो है बट स्पीड जीरो हो गया, मतलब बॉब जाके रुक गया. हेलो हेलो, पेंडुलम देखा है आप लोगों ने? अरे यार बोलो ना, पेंडुलम देखा है कि नहीं? यस और नो, क्लियर है? यस सर. पेंडुलम देखा है? पेंडुलम में क्या होता है, एक्सट्रीम पोजीशन पे क्या होता है? क्या जीरो होता है? टेंशन जीरो होता है कि वेलोसिटी जीरो? स्ट्रिंग लूज होता है क्या? स्ट्रिंग लूज होता है क्या एक्सट्रीम पोजीशन पे? नहीं होता, नहीं होता है. वेलोसिटी जीरो होता है, बॉब जाके रुक जाता है. कैन आई से दिस हाइट वी हैव कैलकुलेटेड बाय डेरिवेशन will become u square by g, u square by 2g, sorry. वो तो kinematical equation से ही आएगा ना. पूरा kinetic energy potential energy में खत्म हो गया ना. हेलो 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 हेलो, yes or no? Okay, so this height will become this height which is there ना, this height which is l1 minus cos theta. उसके बारे में हमको चर्चा नहीं करनी. can I say this height will become u square by 2g. Hello, do you agree?
ये याद रखना, व्हेन वेलोसिटी विल बिकम इक्वल टू जीरो एट द एक्सट्रीम पोजीशन, व्हाट इज द हाइट एट व्हिच इट हैपेंस, 2 square by 2g. किसी को कुछ डाउट है? ये प्रूव्ड है, मगर हमको इसके आगे एप्लीकेशन की बात करनी है, मैं प्रूफ प्रूफ में नहीं जा रहा हूं. हेलो हेलो बोलो. ये चीज आपको याद करनी है, वेरी इंपॉर्टेंट, लर्न बाय हार्ट. आगे जो न्यूमेरिकल्स आएंगे वो इसी के बेसिस पर आएंगे. अच्छा, दूसरा कंडीशन क्या होगा? दूसरा कंडीशन सर्कल का क्या होगा? अरे बोलो, क्या जीरो हो गया? टेंशन. टेंशन जीरो हो गया. दो कंडीशंस है यहां से मैंने छोड़ा. विद अगेन यू विल बी ऑब्वियसली लेसर देन 5 rg, व्हिच विल बी डिफरेंट फ्रॉम दिस कंडीशन. एक कंडीशन ऐसे आया कि ये बॉब के पास स्पीड तो है, स्पीड इज नॉट जीरो, बट क्या जीरो हो गया इधर? लो, इधर का टेंशन क्या हो गया? जीरो. यहां पर टेंशन था, इधर था टेंशन, बट इस पॉइंट पे क्या होगा? टेंशन जीरो हो गया. टेंशन जीरो का मतलब क्या होता है? हाँ क्या भाई? स्ट्रिंग स्लैक्स, स्ट्रिंग लूज हो गया, स्लैक हो गया. Can I say, जब स्ट्रिंग लूज हो जाएगा तो ये पार्टिकल ग्रेविटी के अंदर आ जाएगा. हेलो, क्योंकि एक फोर्स तो जीरो हो गया ना इधर. हेलो, अरे ये फोर्स जीरो हो गया तो पार्टिकल जो है, कैन आई से रेदर देन परफॉर्मिंग सर्क्यूलर मोशन आफ्टर दिस इट विल परफॉर्म विच मोशन? कैन एनीवन टेल मी विच मोशन विल इट परफॉर्म? प्रोजेक्टाइल. प्रोजेक्टाइल मोशन में आ जाएगा. ये जो चीज है ये नहीं रहेगी. ओके okay. और यही एडवांस में पूछा जाता है कि ये प्रोजेक्टाइल मोशन परफॉर्म करेगा और इधर किधर गिर जाएगा. गेटिंग इट ऑन नॉट? हेलो, तो कैन आई से दिस इज सर्क्यूलर मोशन टू प्रोजेक्टाइल मोशन सम्स? वो सब हम लोग एडवांस में करेंगे सम्स. ओके, कभी कभी जेई मेन में भी पूछा तो नहीं है अब तक, बट इफ यू वांट वी कैन डू दैट. दिस हाइट एट विच दिस हैपेंस is calculated as u square plus gr by 3g. ये आपको याद करना पड़ेगा. प्रूफ है, डी सी पांडे में प्रूफ भी किया है इसको, बट आई एम नॉट वेस्टिंग माई टाइम ऑन प्रूफ बिकॉज हमारा जो एग्जाम है दैट इज एप्लीकेशन ओरिएंटेड एग्जाम, तो हम लोग इससे आगे लेकर जाएंगे. हेलो, देखो यार, हमारा एनर्जी टाइम हमको सही जगह पे डाइवर्ट करना है. Are you understanding what is happening? क्या हो रहा है भाई? Yes, sir. हाँ. तो ये पॉइंट पे आपको दोनों चीजें रट्टा मारनी पड़ेगी. एक ये where v becomes zero and ये where t becomes zero. Okay. अगर आपने इतना याद कर लिया तो 90% of the sums ऐसे ही सॉल्व हो जाएगी. ये दोनों एक्चुअली हम कह सकते हैं शॉर्ट ट्रिक्स है. तो एक वेलोसिटी जीरो हो गया यू स्क्वायर बाई टू जी पे और दूसरा वाला यू स्क्वायर प्लस जी आर बाई थ्री जी पे टेंशन जीरो होता है. दोनों ही कंडीशंस है मेरे पास. ओके okay. अब इसी के बेसिस पर मैं और थोड़ा प्रूफ करता हूं. इसी के बेसिस पर ये दोनों, अगर आपको चाहिए तो आप स्क्रीन शॉट ले लो. ओके okay. अब मैं आपको और कंडीशंस की बात करता हूं ताकि आपको समझ में आए. ओके, देखो अभी मेरी बात सुनो प्लीज. कंडीशन वन, पेंडुलम की बात करते हैं हम लोग. पेंडुलम की ये मीन है, ये एक्सट्रीम. कोई बता सकता है कौन जीरो हुआ पहले? पहले कौन जीरो हुआ? जल्दी बोलो यार, एक्सट्रीम पोजीशन पे कौन जीरो हुआ? जल्दी हेल्प करो मुझे. हेलो, हु बिकम जीरो? वेलोसिटी. हाँ, यहां पर वेलोसिटी इज जीरो बट टेंशन इज नॉट जीरो. मतलब टेंशन को दूसरे पॉइंट पे जाके जीरो हो जाएगा. सही है क्या? कैन आई से दिस हाइट
टेंशन कोई दूसरे पॉइंट पे जीरो होगा, टेंशन का हाइट बड़ा है. कैन आई से हाइट वेयर टेंशन इज गोना बिकम जीरो इज ग्रेटर देन हाइट वेयर वेलोसिटी इज बिकमिंग जीरो? यस और नो? यस और नो? अरे हाँ ना बोलो यार प्लीज. यस सर. हाँ तो कैन एनीवन टेल मी हाइट वेयर टेंशन इज जीरो का फॉर्मूला क्या था? जल्दी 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 जल्दी. हाइट वेयर टेंशन इज जीरो प्लस जी आर बाय थ्री जी. U square plus gr by 3g will be greater than u square by 2g. ये g और g उड़ गया. ये कितना हो जाएगा? U square plus gr greater than 3u square. So can I say gr will be less than 2u square? चलो मैं कुछ गलती वलती हो रही है क्या? नहीं ये 2b हो जाएगा ना अगर. Yes or no? हेलो. यस सर. हाँ ये चीज है. ये कितना हो जाएगा? जल्दी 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 कमान. तो u शुड बी लेसर देन क्या भाई? 2gr. दैट मीन दिस u शुड बी लेसर देन 2gr. कैन आई से जब u इज लेसर देन 2gr इट विल ऑसिलेट लाइक अ पेंडुलम? हेलो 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 क्या बोल रहा हूँ मैं? एंड व्हाट इज आर? आर इज द रेडियस. ये रेडियस है ना हमारा. कैन आई से द लेंथ बिकम्स अ रेडियस? यस और नो? हेलो. यस सर. तो ये कंडीशन मैंने प्रूव किया पीछे के शॉर्टकट से कि अगर यू लेसर देन 2gr हुआ ना तो वेलोसिटी जीरो होगा टेंशन जीरो होने से पहले. सही है क्या? सही है क्या? हेलो. ये कंडीशन आपको रट्टा मारना है. इट विल ऑसिलेट लाइक अ पेंडुलम. And who is becoming zero? ये condition important है. तो इस पर थोड़ा मेहनत करना पड़ेगा बेटा. Short notes जब आप बनाने बैठेंगे तो इसको थोड़ा मेहनत करना. एक बार ये short notes का मेहनत आ जाएगा तो फिर बाद में easy हो जाएगा. ये part circular motion का important part है. Condition two. Can I say एक ऐसे भी point आ सकता है ये तो u supply किया. सपोज एक ऐसे पॉइंट है बेट टी ऑल्सो बिकम जीरो एंड वी ऑल्सो बिकम जीरो. ऐसे भी हो सकता है? हेलो. हो सकता है ना? दोनों साथ में जीरो हो जाए. सही है क्या? हेलो हेलो हेलो. दोनों साथ में जीरो हो जाए. दोनों साथ में जीरो हो जाए भाई. दोनों साथ में जीरो हो जाए तो कैन आई से एच वन विल बिकम इक्वल टू एच टू? दैट मीन्स यू स्क्वायर प्लस जी आर बाई थ्री जी should become equal to u square by 2g. और इसको solve करेंगे तो u कितना आएगा? ये less than आया था ना, इधर आएगा under root 2rg. अरे बोलो भैया, yes or no? So can I say this u is under root 2rg? Yes or no sir? Can I say it will? This condition will be there. Getting it or not? Hello? Hello, hello, hello. Yes or no? Hello, hello. Getting it? Anyone has some doubt? So after that point, how will the particle move? It will come back. V zero ho gaya na? It will come back. Aur jaise wo niche aayega, next instant tension fir se non-zero ho jayega. Arre bhai, dekho idhar. Jaise wo instantaneously niche aaya, fir se tension aa gaya ki nahi? Yes, sir. Wo fir se niche hi aa jayega aisa. It will go till 90 degree. Kyun 90 degree? Because which energy is converted to which energy? बोलो. अरे बोलो ना यार. कौन सा energy में convert होता है? KE to P. हाँ KE to P. तो KE क्या रहेगा? Half mu square and mgh होगा ना. तो half mu square. Mu square की जगह u is 2rg and mgh. देखो ना g g उड़ गया, m m उड़ गया. तो h क्या हो गया? आर हो गया. एच आर हो गया मतलब क्या? 90 डिग्री ट्रेस करेगा ना वो. हेलो यार बोलो ना. यस सर. ये चीज है, आप थोड़ा और दिमाग लगाएंगे तो आपको आ ही जाएगा. और जैसे वो नेक्स्ट इंस्टेंट पे नीचे आएगा क्योंकि ग्रेविटी उसको खींच लेगा ना इधर, तो नेक्स्ट इंस्टेंट में फिर से टेंशन आ जाएगा उसके पास. और टेंशन आ जाएगा तो सर्कल में मूव होना चालू हो जाएगा बिकॉज सेंट्रीपिटल फोर्स जितना चाहिए उतना मिल जाएगा उसको. हेलो, आर यू ऑल अंडरस्टैंडिंग व्हाट्स हैपनिंग मैन? यस और नो सर? अरे यार सही है ना, क्लियर है? यस सर.
हाँ भाई, इसमें एनर्जी आपको पुट करनी है बिकॉज ये नई चीज है. ओके बहुत बराबर से है ना, जेई के अंदर आपको अपना एनर्जी वेस्ट करना है. ओके कुछ लोग है ना डेरिवेशन में ही लग जाते हैं. भाई ये डेरिवेशन बेस्ड एग्जाम ही नहीं है, इट इज एप्लीकेशन बेस्ड एग्जाम. गेटिंग इट? तो डोंट वेस्ट अननेसेसरी एनर्जी. इफ यू हैव एनी डाउट कंसल्ट मी के कहां से कुछ करना है. आई विल टेल यू टू प्रॉपरली यूटिलाइज योर एनर्जी बिकॉज आपके पास एक कॉन्स्टेंट एनर्जी है, कॉन्स्टेंट टाइम है बेटा. किधर भी कुछ भी वेस्ट मत करो. ओके कंडीशन थ्री. अब मैं आपसे कहूं कि एक पॉइंट ऐसे आएगा, यू इज देयर एंड वो इधर छोड़ दिया सर्कल, और इधर सर्कल छोड़ दिया मतलब इधर क्या जीरो हो गया था भाई, बोलो. ई जीरो हो गया और वी इज नॉन जीरो. मतलब कौन सा हाइट बड़ा है? हेलो, वी कुछ ऊपर जाके जीरो होगा ना. कैन आई से हाइट वेयर वेलोसिटी इज जीरो शुड बी ग्रेटर देन हाइट वेयर टेंशन इज जीरो? हेलो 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 हेलो, यस और नो? यस सर. यू स्क्वायर बाय 2g शुड बी ग्रेटर देन u square plus gr by 3g. तो इधर से आंसर आपको क्या आएगा? u should be greater than under root 2rg. Yes or no? अरे पहले कंडीशन का उल्टा हो जाएगा ना यार इसका. Yes or no? तो मतलब this speed which is there is lesser than root of, greater than root of 2rg and lesser than 5rg. Lesser than 5rg है ना, तो ही तो छोड़ा ना उसने सर्कल को. Yes or no? Yes or no? बोलो. Did you get the point? Yes, did you get the point? The speed lesser than 5RG है, तो ही तो वो circle को छोड़ेगा. 5RG होता या उससे ज्यादा होता तो वो circle में घूमता. तो हम लोग looping the loop की condition बात करते हैं. यहां से ये speeds के fundamentals है which you understand. तो इसके basis पर I think so most of the sums can be done. Most of the sums can be done. Okay? अब हम थोड़ा और सिनॉप्सिस करते हैं विच इज गिवन इन योर फाइनल टच पॉइंट्स. अगर आप डीसी पांडे देखेंगे तो एंड में आपको फाइनल टच पॉइंट्स दिए रहेंगे विच इज वेरी वेरी इंपॉर्टेंट. समटाइम्स एवरीवेयर एवरी टाइम इट इज नॉट इम्पॉर्टेंट. यहाँ का फाइनल टच पॉइंट्स कुछ अच्छा है तो आई एम डूइंग इट. डीसी पांडे फाइनल टच पॉइंट्स यार, इम्पोर्टेंट पॉइंट जो भी लिखा है ना उधर, क्या लिखा है यार न्यू टेक्स्ट में, क्या लिखा है क्या मालूम, मेरे पुराने बुक में फाइनल टच पॉइंट्स लिखा है. गेटिंग इट? हेलो ओके ठीक है. फर्स्ट कॉन्सेप्ट, तो यहां पर सपोज मैं बोलूं एक कर्वीलिनियर मोशन है, पार्टिकल जा रहा है. पार्टिकल का डायरेक्शन क्या होता है स्पीड का? जल्दी जल्दी आंसर दो. हाँ बेटा, टाइम नहीं है. टेंजेंशियल होता है स्पीड. सपोज एक्सेलरेशन इधर है, नेट एक्सेलरेशन इधर है, ये एंगल थीटा है. कैन आई डिवाइड दिस एक्सेलरेशन इनटू टू पार्ट्स? वन विल बी सेंट्रीपिटल एक्सेलरेशन व्हिच विल बी ए साइन थीटा. अरे बोलो. और दूसरा वाला रहेगा टेंजेंशियल एक्सेलरेशन विल बिकम ए कॉस थीटा. सही है ना? यस सर. वो दो टुकड़े हो गए ना नेट एक्सेलरेशन के. सो कैन आई से टेंजेंशियल एक्सेलरेशन विल बिकम ए कॉस थीटा? इसका लिखने का एक तरीका है जो एग्जाम में आ चुका है, दैट इज टेंजेंशियल एक्सेलरेशन विल बिकम, कैन आई डू लाइक दिस, ए वी कॉस थीटा बाय वी मल्टीप्लाई एंड डिवाइड बाय वी. चलेगा क्या? चलेगा क्या? यस सर. अच्छा व्हाट इज ए वी कॉस थीटा? इसको ऐसे लिख सकते हो ए बार डॉट वी बार बाय वी. तो टेंजेंशियल एक्सेलरेशन का नया फॉर्मूला मिला, करेक्ट है क्या? हेलो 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 यार बोलो. सही है ना? सही है. So this is an important formula where this is magnitude of v. और tangential acceleration के दूसरे formulas भी हमको आते ही थे ना, that was dv by dt if you remember. That is r alpha if you remember. Yes or no? Yes or no? Hello? Yes sir. ये tangential acceleration है. अब हम लोग real physics के stage में enter करने वाले हैं where each and every term you all know, you have to go with the flow. ओके चलो भाई, अब हम रेडियल एक्सेलरेशन की बात करेंगे, सेंट्रीपिटल की बात करेंगे. क्या हो जाएगा सेंट्रीपिटल एक्सेलरेशन? हमको मालूम है यहाँ पर क्या हो जाएगा बेटा, ए साइन थीटा व्हिच विल बी वी स्क्वायर बाय आर ओमेगा स्क्वायर आर एंड ऑल दैट स्टफ. तो ये है सेंट्री
centripetal acceleration. ठीक है, ये कर्वी लीनियर मोशन में काम करेगा आपका. हेलो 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 हेलो, यस और नो? अच्छा ठीक है, चलो ठीक है. क्वेश्चन नंबर, पॉइंट नंबर टू पर आते हैं. पॉइंट नंबर टू पर मैं आ जाऊंगा. अब ध्यान दो, सपोज रैदर देन अ स्ट्रिंग देयर इज अ रॉड. मजा आएगा सब लोगों का ध्यान देना. एक रॉड है विच इज हिंज्ड ओवर हियर एंड उसको मैंने स्पीड दिया इधर. अच्छा, रॉड में कभी टेंशन जीरो हो सकता है क्या? रॉड में, रॉड कभी स्लैक हो सकता है क्या? अरे बोलो यार. नो सर. हाँ, तो रॉड में टी जीरो होने का कभी भी संभावना नहीं है. हेलो, दैट मींस कैन आई से मिनिमम स्पीड का डेरिवेशन निकालना है इन वर्टिकल सर्कल इन अ रॉड. दिस विल बी द कंसेप्ट. I will make V as zero over here. Just V as zero for condition threshold current. Because T कभी zero नहीं हो सकता है. सही है क्या? So can I say potential energy or kinetic energy initial is converted into potential energy. Kinetic energy is half mu square. And potential energy will become mgh. But h will become 2R ना? Hello, hello, hello. ये R है ना? अरे है कि नहीं, ये L है. चलो ना L पकड़ो और ये L पकड़ो. सही है क्या? Hello. Yes sir. तो U कितना बराबर हो जाना चाहिए? कितना होना चाहिए? Can I say U minimum should be under root 4gr. सही है क्या? सही है. Yes, sir. In case of what? In case of what? In case of what? Rod. याद रखो, in case of rod. In case of rod. क्योंकि इसमें T zero होने का कोई भी संभावना नहीं है. और एक कंडीशन देखो जो कभी कभी एग्जाम्पल मैं तौर पर पूछा जाता है. सपोज एक ट्यूब है, वर्टिकल ट्यूब है, टायर आता है और उसके अंदर हमने एक ब्लॉक फिट कर दिया. ओके, थोड़ा थोड़ा स्पेसिंग है दोनों के बीच में. कैन आई से इसमें भी कभी भी नॉर्मल रिएक्शन जीरो हो सकता है क्या? अरे भाई, इधर टेंशन था ना, इधर टेंशन था ना. सही है ना? इधर टेंशन था कि नहीं था? इधर टेंशन की जगह किसने ले लिया? बोलो यार. नॉर्मल रिएक्शन. देखो, एक पॉइंट ऐसे आएगा वेयर ये जा रहा है. देखो मेरी बात सुनना ध्यान से, मजा आएगा बहुत. एक पॉइंट ऐसे आएगा वेयर ये जो पॉइंट है ये सरफेस को छोड़ के ये सरफेस पे आ जाएगा. जब टेंशन जीरो होने वाला रहेगा ना तभी. हेलो, तो कैन आई से नॉर्मल रिएक्शन या तो इनर सरफेस प्रोवाइड करेगा या तो आउटर सरफेस प्रोवाइड करेगा, मगर नॉर्मल रिएक्शन कभी भी जीरो होने वाला. हेलो यार, बोलते नहीं हो आप लोग. गेटिंग इट ऑर नॉट? नहीं है. दैट इज द सेम कॉन्सेप्ट इन दैट ऑफ दिस ऑल्सो, रॉड ऑल्सो. रॉड ये पॉइंट पर क्या होगा? रॉड ये पॉइंट पर टेंशन का डायरेक्शन रिवर्स हो जाएगा. मतलब टेंशन जो ये अपवर्ड था ना, ऐसे था ना, अब ये टेंशन ऐसे हो जाएगा. सही है क्या? हेलो, मेरी बात पहुंच रही है आप लोग तक? हेलो, टेंशन का डायरेक्शन चेंज हो जाएगा बट टेंशन कभी भी जीरो नहीं होगा. दैट मींस ये सेम कॉन्सेप्ट इधर लगाना पड़ेगा. कैन आई से मिनिमम के लिए वी जीरो करना पड़ेगा इधर. कैन आई से यू विल बी अगेन व्हाट? 4gr. डिड यू गेट इट? यस सर. ये सेम कॉन्सेप्ट है दोनों में और ये याद रखना, इट इज 4gr. 5gr नहीं है, मिनिमम कंडीशन शुड बी 4gr. ओके, अगर 4gr से कम है तो ऑब्वियसली इट विल कम डाउन बाय द सेम पाथ. देयर इज नो पॉइंट इन गोइंग प्रोजेक्टाइल मोशन और समथिंग लाइक दैट. फिर हम लोग और आगे बढ़ते हैं, पॉइंट नंबर 3 पर आते हैं. ठीक है, लास्ट कंडीशन आई विल डू. लास्ट दो कंडीशन बाकी है एंड देन सम्स नेक्स्ट टाइम करेंगे इसके बारे में. अभी इधर ध्यान देना सब लोग. Toppling of car. Toppling of car. मेरी बात सुनेंगे सब लोग अभी. Toppling of car was different from skidding of car. Suppose एक गाड़ी है. Yeah.
and these are the two tires. And can I say this is your weight? This is normal reaction. गाड़ी ऐसे जा रही है या आपकी तरफ आ रहा है, मतलब V का डायरेक्शन ऐसे है. हेलो, गेरिंग है ना? अरे बोलो ना. दिस इज इनर व्हील एंड दिस इज विच व्हील? प्लीज हेल्प करो. हाँ बेटा, आउटर व्हील, रेडियली आउटवर्ड व्हील एंड रेडियली इनवर्ड व्हील. यस और नो? यस सर. ये चीज है और ये रेडियस ऑफ द रोड है. और कैन आई से डिस्टेंस बिटवीन टू टायर्स इज यहाँ से ए और यहाँ से ए. सो डिस्टेंस बिटवीन टू टायर्स कितना हो जाएगा? टू ए. हेलो हेलो हेलो, अब मेरी बात सुना फटाफट, मैं प्रूफ करता हूँ बिकॉज ये प्रूफ थोड़ा मजेदार है. दैट्स व्हाई आई एम डूइंग इट. ओके, स्किडिंग के लिए किया था, वरना आप डायरेक्टली रिजल्ट भी याद कर सकते हैं. मगर रिजल्ट के बहुत सारे छोटे छोटे पॉइंट्स है, तो मैं डेरिवेशन कर लूँ तो ही बेहतर रहेगा. फर्स्ट पॉइंट कह रहे हैं इसे एन इनर प्लस एन आउटर इज एम जी. हाँ ना, बोलते जाओ बेटा. अप इज इक्वल टू डाउन ना? यस और नो? यस सर. सेकंड कैन आई से फ्रिक्शन है यहाँ पर? ये फ्रिक्शन है, रेडियली इनवर्ड फ्रिक्शन होता है ना, एंड फ्रिक्शन प्रोवाइड्स अ नेसेसरी एमवी स्क्वायर बाय आर. सही है? यस करेक्ट है ना. अच्छा, और गाड़ी को टॉपल नहीं करना है. दैट मींस एंटी क्लॉकवाइज मोमेंट इज बैलेंसिंग क्लॉकवाइज मोमेंट. हाँ ना बोलो. अरे यस सर, रोटेशन इक्विलिब्रियम है ना, अपस डाउन, तो ये नेट फोर्स जीरो किया ना मैंने. यार सब टाइम पास है. अभी मैं नेट टॉर्क जीरो करता हूं अबाउट सेंटर ऑफ ग्रेविटी. तो कैन आई से एन इनर इनटू ए ऐसे घुमाएगा? अरे घुमाएगा ना ऐसे यार. ठीक हो? यस और नो? प्लस फ्रिक्शन इनटू एच. एच इज द हाइट ऑफ सेंटर ऑफ ग्रेविटी. यस और नो? ये भी ऐसे घुमाएगा. इज बैलेंसिंग एन आउटर, एन आउटर इनटू ए. अरे हाँ ना बोलो. यस और नो? यस सर. यस सर, सही है, करेक्ट है. अच्छा, तीनों में से बड़ा कौन है? एन आउटर बड़ा है कि एन इनर बड़ा है? ये इक्वेशन देख के, ये इक्वेशन देखकर आप मुझे बता सकते हो तीनों में से बड़ा कौन है? एनओ बड़ा है कि एन? हाँ, तो ऑलवेज रिमेंबर फर्स्ट कॉन्सेप्ट नंबर वन, normal reaction at outer wheel is always greater than normal reaction at inner wheel. hello hello hello, yes or no? yes. pehla point hai isme, pehla point hai jo bahut zyada important hai aur jo log lecture miss kar rahe hai. okay, please yaar miss mat karo lecture. normal reaction at outer wheel is greater than normal reaction at inner wheel. ye pehla condition hai, pehla point hai jo bahut zyada important hai hamare liye. second, ओके, अब ध्यान देना सब लोग. अभी इधर कैन आई से एन टू? तो मैं एन इनिशियल एन इनर इनटू ए को लिख सकता हूँ एनओ इनटू ए माइनस एफ इनटू एच, बट एफ को लिख सकते हैं एमवी स्क्वायर बाय आर इनटू एच. यस और नो? यस और नो? अरे इसको इधर से इधर ले लिया यार. यस और नो? अच्छा, यस सर. ये इक्वेशन दिख रहा है ना, ये इक्वेशन से क्या पता चल रहा है? जैसे मैं स्पीड बढ़ाऊंगा वैसे ये टर्म बढ़ेगा. बढ़ेगा कि नहीं बढ़ेगा यार? हेलो, तो एनआई क्या होगा? एनआई क्या होगा? जल्दी बोलो, एनआई क्या होगा? घटेगा बढ़ेगा? एनआई डिक्रीज होगा. हाँ, डिक्रीज होगा. कैन आई से एक स्पीड पर, क्रिटिकल स्पीड पर क्या होने वाला है? अरे बोलो. एनआई कम हो के कितना हो जाएगा? कितना हो जाएगा यार? जीरो हो जाएगा. मतलब ये जो पैर है ना, ये उठ जाएगा. हेलो, कैन आई से द कार इज स्टैंडिंग ऑन वन लेग एंड दैट इज विच लेग? द आउटर लेग और द इनर लेग? कम ऑन मैन, आउटर टायर. जेम्स बॉन्ड की मूवी आपने देखा रहेगा ना, तो एक पॉइंट पे ही स्टैंडिंग ऑन अ कर्व्ड रोड. ओके, दैट लेग विल बी दिस लेग, दैट टायर विल बी दिस टायर. यस और नो? कैन आई से एनओ अगर जीरो हो जाता है, टाइम हो गया, तो एनओ अगर जीरो हो जाएगा तो कैन आई से, सॉरी, एनआई अगर जीरो हो जाएगा तो कैन आई से एनआई जीरो कर देंगे? अगर एनआई को मैंने जीरो कर दिया, एनआई को अगर मैंने जीरो कर दिया, तो कैन आई से एनओ इनटू ए
will become equal to mv square by r. Dhyan se, mvc square by r into h, because v is vc. Hello. Yes sir. अच्छा, अगर ni जीरो हो गया तो ये भी जीरो हो जाएगा, तो पूरा वजन किस पे आ जाएगा? mg हो जाएगा ना, no का वैल्यू. हेलो. यस सर. no का वैल्यू किसके बराबर हो गया? mg के बराबर into a. will become mvc square by r into h, बिकॉज पूरा जोर आउटर लेग पे आ गया तो पूरा वजन उधर आ जाएगा. ni तो जीरो हो चुका. ni से अगर यहां से मैं vc निकालने जाऊं तो VC का वैल्यू कितना होता है यार? देखो, ये M और M कैंसिल हो गया, ये हो जाएगा अंडर रूट R G A by H. करेक्ट है ना? हेलो, रूट ऑफ दैट, इसको क्या बोलते हैं? मैक्सिमम स्पीड बियॉन्ड विच कार विल क्या टॉपल स्किड नहीं है. कैन एनीवन टेल मी व्हाट इज द स्किडिंग स्पीड मैक्सिमम? लास्ट टाइम किया था मैंने, क्या था? अरे यार बोलते नहीं हो, वी मैक्सिमम फॉर स्किडिंग क्या था? अंडर रूट म्यू आर जी, याद है? हेलो. यस सर. या बैंकिंग ऑफ रोड पे क्या था? अंडर रूट आर जी टेन थीटा था, सही है ना? यस सर. फॉर स्किडिंग, कैन आई से दिस इज फॉर स्किडिंग? इसके बियॉन्ड जाएगा तो स्किडिंग हो जाएगा. कॉन्सेप्ट 3, v मैक्सिमम फॉर टॉपलिंग क्या है? अंडर रूट आर जी इंटू ए बाई एच, दिस इज फॉर टॉपलिंग. बोलो भैया, यस और नो एवरीवन? यस और नो, क्लियर है? तो तीन पॉइंट हमने डिराइव किए यहां से. ओके, अच्छा, व्हाट इज ए बाई एच स्टैंड फॉर? व्हाट इज ए स्टैंड फॉर? ए ए ए ए क्या है यार? ए क्या है? जल्दी जल्दी जल्दी, ए क्या है? हाफ द डिस्टेंस बिटवीन द व्हील्स. हां, 2a लिखेंगे तो it will be distance between the two wheels. और h क्या है? What is h? Height of cg. अच्छा, आपने racing car देखा है? Racing car का design देखा है आपने? सब लोगों ने देखा है design? Yes sir. क्या होता है उसका? h क्या होता है? Height of center of gravity क्या होता है? Low. Low होता है. And a क्या होता है? Wide होती है ना car? Large. चौड़ी होती है ना? Yes sir. So that vc will increase, so that the car do not topple. Did you understand technically what is happening? Yes sir. ये racing car का design यही formula से बनाया जाता है कि वो चौड़ी होती है तो a ज्यादा हो जाए और उसका height of center of gravity कम होता है, तो जितना height of center of gravity कम रहेगा उसका critical speed toppling का बढ़ जाएगा, मतलब maximum speed बढ़ जाएगा, तो he will not topple. Hello. तो ये पूरे डेरिवेशन से हमने तीन पॉइंट्स निकाले जो आपको याद करने हैं. अच्छा, एक और एक पॉइंट है यहां पर. व्हाइल टॉपलिंग विच टायर विल लीव द ग्राउंड फर्स्ट? ये कॉन्सेप्ट नंबर 4 बना देता हूं. कोई बता सकता है व्हाइल टॉपलिंग क्या होने वाला है? इनर व्हील लीव्स ग्राउंड फर्स्ट. ये भाई, ओके, प्लीज याद कर लेना, वरना फिर से वही चीज, फिर से वही चीज सिखाना ओके बराबर नहीं है. सो दिस, आई होप यू ऑल हैव अंडरस्टूड दिस थिंग. इसका और एक पॉइंट बाकी है, सिंस वी डोंट हैव टाइम आई विल डू दैट ऑन मंडे. एंड बाकी हमारे पास 3 लेक्चर और है मंडे, वेन इसलिए पढ़ेंगे तो आराम से खत्म हो जाएगा. एक बार कॉन्सेप्ट आ गए तो आपको आ जाएगा, ठीक है? चलो, थैंक यू वेरी मच. या Bye sir. Bye. Bye sir. Thank you sir. Thank you. Thank you, beta. Thank you. Bye sir.